अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। और जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करें, लाइक एंड शेयर ज़रूर किया करें। ठीक है, तो आज जो है वो मैं आपके साथ बहुत मज़ेदार सी रेसिपी जो है वो शेयर करने का आ रही हूँ। हम आज बनाने लगे हैं मगज़ मसाला। बनाने के लिए जो है वो मेरे पास यहाँ पे मगज़ है, क्योंकि ईद का जो सीज़न था तो बहुत से घरों में जो है वो मर्द जो है वो मगज़ जो है वो बहुत शौक़ से खाते हैं। तो इसको बनाने के लिए जो है वो सबसे पहले जो है आपने मगज़ को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। इसको बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, सिर्फ इसकी सफाई करना जो है वो थोड़ा सा काम है। इसको आप अच्छे से कैसे साफ़ करेंगे। ठीक है, मगज़ जो है इसको मैंने अच्छे से धो लिया था। उसके बाद आपने क्या करना है कि एक पैन में जो है वो पानी लेना। ठीक है, ये देखिए पानी बॉयल हो रहा है। बॉयल पानी के अंदर आपने इस मगज़ को डाल देना। ठीक है, इसको हम लोग बॉयल करेंगे ताकि इसके अंदर जितना भी ब्लड है, ठीक है, और जो भी इसके अंदर ब्लड वगैरह है वो साफ़ हो जाएगा। ठीक है, इसको बॉयल करते वक्त जो है वो मैं इसके अंदर थोड़ा सा जो है वो हल्दी का पाउडर जो है वो ऐड कर दूँगी। क्योंकि हल्दी पाउडर ऐड करने का मकसद ये है कि इसके जो सफाई है वो अच्छे से हो जाएगी इसके अंदर तक। ठीक है, या आप थोड़ा सा इसके अंदर हल्दी पाउडर ऐड करें और इसको बॉयल कर लें। इसको बॉयल करने के बाद मैं आपको बताऊंगी कि अब नेक्स्ट स्टेप जो है वो हम क्या करेंगे। इसको अच्छी तरह से 5 मिनट के लिए हम बॉयल होने देंगे। ये देखिए जी, जो मगज़ है वो अच्छे से जो है वो बॉयल हो चुका है। इसका जितना भी ब्लड वगैरह था वो सारा जो है वो बॉयल होने की वजह से जो है वो खत्म हो गया। ठीक है, अब इसको हम लोग निकाल लेंगे। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप मैं आपको बताऊँगी। ये देखिए जी, ये बॉयल हो चुका है। अब क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप ये कि आपने इसके जो है ये अंदर बरीक बरीक सी तारें होती हैं, ये देखिए, इसको आपने निकालना। ठीक है, आप टूथपिक ले लें, टूथपिक की मदद से निकाल लें। अगर नहीं तो आप इसको हाथ से जो है वो आहिस्ता आहिस्ता इसको साफ करेंगे। ठीक है, ये देखिए सारी जो ब्रेन की जो है बरीक बरीक सी ये नारें सी हैं, इनको आप लोगों ने निकाल देना। ठीक है, सारा ब्रेन जो है वो इसी तरह से मैं साफ कर दूँगी। ठीक है, इसको साफ करके फिर आपने इसको पकाएंगे, बहुत मज़ेदार बनेगा। बॉयल करने के बाद आसानी से जो है वो निकल जाएंगे। इन मसालों को आपने निकाल अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए जी, जो इसके अंदर ब्रीक ब्रीक सी सारी ये वेन्स थी ब्लड की वो मैंने निकाल ली है। ये बिल्कुल अच्छे से जो है वो साफ़ हो चुका है। अब इसका जो मसाला वो हम बनाएंगे। ठीक है, इसके लिए जो है वो मैंने एक देचकी में ऑयल गर्म, ये देखें जी, एक देचकी में मैंने ऑयल जो है वो गर्म होने के लिए रख दिया था। ठीक है, इसके अंदर हम ऐड करेंगे प्याज। इसके अंदर आप लोग प्याज ऐड कर दें। प्याज को हम लोग थोड़ा सा कलर देंगे पिंक सा। ये बहुत मज़ेदार सी जो है वो डिश तैयार होगी, जिस तरह से हम लोग बाज़ार से जो है वो बहुत शौक से खाते हो आप लोग लेके। तो इसको आप लोग घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत मज़े का बनेगा। ठीक है, प्याज इसके अंदर मैंने डाल दिया था। अब इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी लहसुन अदरक का पेस्ट। लहसुन अदरक का पेस्ट ये देखिए, ये मैंने ऐड कर दिया थोड़ा सा इसके अंदर। इसके साथ ही इसके अंदर हम लोग जो है वो मगज़ को शामिल कर देंगे ताकि वो ऑयल में जो है वो अच्छी तरीके से साथ साथ जो है वो फ्राई हो। ठीक है, ये देखिए जी, ये जो मेरे पास मगज़ था इसको मैं ऐड कर दूँगी। सिर्फ इसमें बनाने के सबसे ज़्यादा चीज़ ये है कि इसको आप लोगों ने अच्छे तरीके से जो है तो भूनना है। ठीक है, जितना अच्छा आप इसको भूनेंगे इतना ही मज़े का बनेगा। ठीक है, ये देखिए, इसको भी मैं तोड़ूंगी नहीं, इसको ऐसे ही जो है वो आप फ्राई करें। ठीक है, ये लहसुन अदरक और प्याज के साथ इसको आप लोगों ने फ्राई करते जाना है। ठीक है, उसके साथ ही हम लोग इसके अंदर ऐड कर देंगे नमक। ये देखिए,
सब चीज़ों को हम अच्छे से भूनेंगे, ठीक है। और ये जो ब्रेन है इसको हम लोग ऐसे आप इसको तोड़ दें ताकि अंदर तक जो है वो अच्छे से मसाले के साथ फ्राई हो जाए, ठीक है। इस स्टेज पे आप लोग इसके अंदर ऐड कर देंगे टमाटर जो मैंने कटिंग करके रखे थे, ठीक है। ये टमाटर ऐड कर दें। फ्लेम जो है वो आप लोग स्लो कर दें और इसको आप लोग भूनते जाएं, ठीक है। टमाटर डालने के बाद आप इसको 2 मिनट के लिए ढक दें ताकि जो टमाटर है वो नरम हो जाए और उसके बाद जो है वो हम लोग इसको अच्छी तरीके से फिर भूनेंगे। ये जो है हमारा मगर बिल्कुल बन चुका है और टमाटर बिल्कुल भुन जा चुके हैं, ठीक है। इस पे जो है वो थोड़ा सा हल्दी ऐड कर दूँगी, 2 चम्मच क्या कहा था कि हम मगज़ बनाते हैं जी, उसके अंदर से स्मेल आती है, तो इसमें बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी। इसको धोने का जो मेथड है वो आपको सही होना चाहिए, तो स्मेल बिल्कुल भी नहीं आती है मगज़ में से आएगी। डालने के बाद आप इसको भूनें और जब तक पानी जो है वो इसका हो जाता और इसके ऊपर जो है ऑयल नहीं आ जाता, ठीक है। ये देखिए दही डाला और आप एक सांस थोड़ी सी करके इसका दही का जो पानी है इसको आप लोग खुश कर देखिए जी अल्हम्दुलिल्लाह ये मगज़ मसाला जो है वो हमारा बनके जो है बिल्कुल तो तैयार हो चुका है, ठीक है। तो इसको जो है वो आप लोगों ने अब डिश ऑफ करने लगना है। जब उस वक्त इसके अंदर आप लोगों ने थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देना है। ये देखिए ये जो है वो बिल्कुल मसाले से अलग होने लगी है, ठीक है। ये बिल्कुल अच्छे से जो है वो हमारा मगज़ तैयार हो चुका है, ठीक है। इसको अब हम डिश आउट करेंगे और इसके ऊपर मैं डालूँगी थोड़ा सा गरम मसाला और इसको हम गार्निश करेंगे सब्ज़ मिर्च और धनिया के साथ, ठीक है। क्या देखें जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मज़े का जो है वो हमारा मगज़ मसाला जो है वो बनके तैयार है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक शेयर और ज़रूर किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। और अपनी अच्छी